أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على عبدك وحبيبك رسولك وعلى آله وصحبه أجمعين تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد برادران اسلام میں نے خطبے میں سورہ شورا کی ایک آیت کریمہ پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بارش کے نازل کرنے کا بارش کے اتارنے کا ذکر فرمایا ہے تو آج میں انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے بارش سے متعلق کچھ باتیں رکھوں گا میں نے جو ابھی آیت کریمہ پڑھی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ بارش کا اترنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے اور اللہ کی قدرت کی رحمت کی بہت بڑی نشانی ہے یہ کیونکہ بارش انسان کی طاقت میں نہیں ہے یہ صرف اللہ کی قدرت میں ہی داخل ہے جیسا کہ میں نے آیت کریمہ پڑھی وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ وہی اللہ ہے جو بارش نازل کرتا ہے اتارتا ہے مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا لوگوں کے مایوس ہو جانے کے بعد لوگ مایوس ہو جاتے ہیں کبھی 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 تو وقت پر بارش اللہ برساتے ہیں کبھی بارش لوگوں کے مایوسی کے بعد برساتے ہیں لوگ مایوس ہو جاتے ہیں کہ بارش اس سال ہونے والی نہیں ہے اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے نا امید لوگوں کو اللہ امید دلاتے ہیں بارش برسا کر وَيَنْشُرُ رَحْمَتَهُ اپنے رحمت کو پھیلاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ولی ہیں حمید ہیں تو یہ بارش اللہ تعالیٰ نا امید ہونے کے بعد کیوں برساتے ہیں اس لیے کہ اللہ احساس دلانا چاہتے ہیں کہ نا امید امیدی کے بعد جو نعمت دی جاتی ہے انسان اس کی قدر کرتا ہے نعمتوں کی قدر کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ سکھا رہے ہیں احساس پیدا کرا رہے ہیں بندوں کے اندر یہی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے تاکہ بندے نعمتوں کی قدر کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں اس کی نعمتوں کے بدلے میں ولی کیا ہے اللہ اپنے نیک بندوں کی چارہ سازی فرماتا ہے نیک بندوں کی ضرورتیں پوری فرماتا ہے نیک بندوں کا دوست ہے نیک بندوں کے کام اللہ ہی پورے کرتا ہے اور حمید ہے اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو فائدے پہنچاتا ہے نیک بندوں کو بربادیوں سے بچاتا ہے نقصانات سے حفاظت فرماتا ہے اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ قابل تعریف ہے حمد و ثنا کے لائق ہے اللہ تبارک و تعالیٰ
اپنے بندوں کو نیک بندوں کو جو ہے ہر قسم کی شرارتوں سے مصیبتوں سے نجات عطا فرماتا ہے. تو میرے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے احسانات ہیں, بڑے انعامات ہیں اس کے بندوں پر. یہ بات اس آیت سے معلوم ہوئی. ایک اور آیت میں سورہ روم کی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَانْظُرْ إِلَىٰ آثَارِ رَحْمَتِ اللَّهِ كَيْفَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے آثار کی طرف دیکھو, کیسے وہ مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے. زمین خشک ہو جاتی ہے, پھر اس کو ہری بھری کر دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانیاں ہیں, اس کی طرف دیکھو. آثار رحمت کیا ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانیاں کیا ہیں؟ نشانیاں یہ ہیں کہ زمین غلہ پیدا کرتی ہے, اناج پیدا کرتی ہے, پھل اور فروٹ پیدا کرتی ہے, میوے پیدا کرتی ہے, اور یہ سب بارش سے ہوتے ہیں. یہ زمین کا جو ہے لہلہانا, غلہ پیدا کرنا, میوے پیدا کرنا, یہ سب بارش سے ہوتے ہیں. بارش کے بعد جو ہے خوشحالی آتی ہے لوگوں کے اندر, فراغت آتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں بتانا یہ چاہتے ہیں, ایک بات تو یہ کہ اللہ کی رحمت بارش ہے جس کی وجہ سے انسان خوشحال ہوتا ہے اور اس کی زندگی میں جو ہے آرام آتا ہے. اناج اور میوہ ہونے کی وجہ سے وہ جو ہے پریشان نہیں ہوتا کھانے پینے کے مسائل کو لے کر. پھر ایک بات غور سے دیکھنے کی بات اللہ یہاں فرما رہے ہیں. غور سے دیکھنے کی بات کیا ہے, عبرت کی بات ہے کہ زمین جو بنجر خشک ہو جاتی ہے, سوکھ جاتی ہے, بارش برسا کر زندہ کرتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے, اس پر عبرت کی نگاہ سے بندے کو دیکھنا چاہیے. جو اللہ تعالیٰ زمین کے خشک ہو جانے کے بعد بارش برسا کر اس کو زندہ کرتا ہے, ہریالی والی بنا دیتا ہے, سرسبز بنا دیتا ہے, وہ اللہ اس بات پر بھی قدرت رکھتا ہے کہ مردہ انسانوں کو زندہ کر سکتا ہے, مردہ انسانوں میں زندگی ڈال سکتا ہے. یہ بات بھی جو ہے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی ہے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایک تیسری جگہ سورہ آراف کے اندر فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِي. وہی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جو اپنے باران رحمت نازل کرنے سے پہلے, بارش برسانے سے پہلے ہوائیں بھیجتا ہے. وہ ہوائیں کیا کرتی ہیں, وہ ہوائیں بشارت دیتی ہیں, خوشی لاتی ہیں انسانوں کی زندگیوں میں. ایسی خوشی لانے والی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں بارش سے پہلے اللہ تعالیٰ نازل فرماتا ہے. تو بارش سے پہلے ہم عام طور پر دیکھتے ہیں ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں, اور یہ ہوائیں یہ پیغام لے کر آتی ہیں, یہ نوید لے کر آتی ہیں کہ اب تمہاری زندگیوں میں خوشحالی آئے گی, اناج پیدا ہوگا, تمہیں کھانے کے لیے جو ہے دانے ملیں گے, اناج ملیں گے. اس طرح انسان کی زندگی میں خوشی لاتی ہیں. یہ خوشی لانے والی ہوائیں, پھر اس کے بعد بارش, یہ سب اللہ ہی لاتا ہے, یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جو ہے پیدا کرتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی نشانی یہ بھی ہے کہ اس نے اپنی رحمت کو بندوں پر تقسیم کرنے کی ذمہ داری خود لی ہے. اپنی رحمت کو تقسیم کرنے کی ذمہ داری اللہ نے بندوں کو نہیں دی کہ تم میری رحمت کو بانٹو, میری رحمت کو تقسیم کرو, نہیں. یہ رحمت اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ جس کو لائق سمجھتا ہے اس کو عطا فرماتا ہے. جیسا کہ سورہ زخرف میں اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کی تقسیم کے سلسلے میں فرمایا وَهُمْ يَقْسِمُونَ رَحْمَتَ رَبِّكَ نَحْنُ نَقْسِمُ بَيْنَهُمْ. یہ کفار مکہ آپ کی کیا یہ لوگ, یعنی کفار مکہ آپ کی رحمت کے, آپ کے رب کی رحمت کو تقسیم کرتے ہیں, نہیں, ہم ان کے درمیان رحمت تقسیم کرتے ہیں. اصل میں یہ سیاق نبوت کے سلسلے میں ہے. کفار مکہ یہ کہتے تھے کہ کیا اللہ تعالیٰ کو مکہ مکرمہ کے اندر یہ یتیم ہی ملا نبی بنانے کے لیے؟ مکے کے بڑے بڑے سردار تھے, طائف میں بڑے بڑے مالدار تھے, ان کو اللہ تعالیٰ نبی بناتا. تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نبوت ایک رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی, یہ انسانوں کے ہاتھ میں ہم نے نہیں دیا ہے, خاص کر کفار مکہ کے ہاتھ میں ہم نے نہیں دیا کہ یہ جسے چاہے نبوت بانٹتے پھرے, جس کو چاہے لائق سمجھے. نہیں, یہ صرف اللہ کا کام ہے کہ کس پر نبوت کا, کس کے سر پر نبوت کا تاج رکھنا ہے, کس کو نبوت کی نعمت سے سرفراز کرنا ہے, عطا کرنا ہے, نوازنا ہے. یہ سب اللہ کا کام ہے, یہ انسانوں کا کام ہے, کام نہیں ہے. پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ مَعِيشَتَهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. ہم نے دنیا کی زندگی میں ان کی روزی تقسیم کی ہے. یہ بارش, یہ روزی سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. نبوت ہو, بارش ہو, یہ سب اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاتھ میں. کہا مَعِيشَتَهُمْ, ہم نے معیشت کو جو روزی ہے ہم نے دنیا کی زندگی میں انسانوں کے درمیان تقسیم کی ہے. ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات, اور ہم نے ایک انسان کو دوسرے انسان پر بلند درجہ عطا فرمایا ہے. ایک انسان جو دوسرے انسان سے بلند ہے, سماج میں ہم دیکھتے ہیں سب برابر نہیں ہیں, دولت میں, رزق میں, عہدوں میں سب برابر نہیں ہیں. کسی کا اونچا درجہ ہے, کسی کا درجہ کم ہے, کسی کے پاس دولت زیادہ ہے, کسی کے پاس کم ہے, کسی کے پاس عقل و شعور زیادہ ہے, کسی کے پاس عقل کم ہے. یہ کہہ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سب ہم نے بنایا ہے. کیوں بنایا ہم نے؟ لِيَتَّقِدَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيَّا, تاکہ ایک انسان دوسرے انسان کو
अपना काम करने वाला बनाए, अपना मातहत बनाए, अपना मजदूर बनाए और उससे काम ले। एक इंसान दूसरे इंसान से काम लेना है ना, दर्जात में फर्क हो तो ही काम करेंगे वरना काम नहीं करेंगे। इसलिए हमने जो है ऐसे फर्क इंसानों के अंदर बनाया है। वह रहमत रब्बी का खैर मिम्मा यजमाउन, ये दुनिया वाले जो दौलत समेट रहे हैं, जमा कर रहे हैं, उससे बेहतर तो आपके रब की रहमत है जो जन्नत में अल्लाह ने नेमतें तैयार करके रखा अहले ईमान के लिए। जन्नत की नेमतें जो अल्लाह की रहमत है वो बेहतर है उसके मुकाबले में जो काफिर दुनिया समेट समेट कर जमा करके रख रहे हैं। तो इस आयत करीमा में एक तो नबुवत का जिक्र मैंने बताया, नबुवत अल्लाह की रहमत है, वो जिसे लायक समझता है उसको अता फरमाता है, इंसान जिसे चाहे नबी नहीं बना सकता। दूसरी बात इसमें अल्लाह ने ये बताया हमने इंसान के अंदर दर्जात रखे हैं। दर्जात कैसे? माल और दौलत, जाह व मनसब, अक्ल व शऊर में अल्लाह ने फर्क रखा है। ये फर्क इसलिए अल्लाह ताला ने रखा ताकि ज्यादा माल वाला कम माल वाले से काम ले, और ऊंचे ओहदे और मनसब वाला कम दर्जे के मनसब रखने वाले मनसबदारों से अपना काम निकाले। इसी तरह से ज्यादा अक्ल शूर वाला कम अक्ल शूर रखने वाले से अपना काम निकाले। इसलिए अल्लाह ताला ने ये सब जो तफरीक रखी है, ये अल्लाह तबारक ताला की हिकमत बालिगा है। इसी हिकमत से दुनिया चल रही है, दुनिया का निजाम और सिस्टम चल रहा है। ये हिकमत ना होता तो दुनिया नहीं चलती, दुनिया का सिस्टम जो खत्म हो जाता। इसलिए कि अल्लाह तबारक ताला अगर फर्ज कर लो सबको माल में बराबर रखता, पूरे इंसानों को माल में बराबर रखता, ओहदे सबके बराबर होते, अक्ल व शऊर में सब बराबर होते, सबकी अकल सब बराबर है, और दुनिया में और दीगर बहुत सारी नेमतें, सारी नेमतों में इंसान सब बराबर हो जाते तो फिर कोई किसी का काम करने के लिए तैयार नहीं होता। सब बराबर है ना, हर चीज में बराबर है सब, कोई किसी का काम करने के लिए तैयार नहीं होता। और खासकर दुनिया में कुछ काम ऐसे हैं जो जिसको इंसान हकीर समझता है, दुनिया में कुछ काम ऐसे हैं जिसको इंसान कमतर समझता है, ये काम करने के नहीं समझता, लायक नहीं है। वैसे काम कौन करते हैं? अल्लाह ने जो कम दर्जे रखा है, कम अकल रखा है, कम दौलत रखा है, वो कर रहे हैं। अगर अल्लाह सबको बराबर रखता वो काम भी कौन करता? कोई नहीं करता, कोई काम नहीं करता। और अल्लाह ताला ने इंसान को ये फर्क रख के एक दूसरे का मोहताज बनाया है, एक दूसरे का मोहताज बनाया है। फर्ज कर लो अगर इंसान इंसान की जरूरतें हैं वो पूरी जरूरतें खुद फराम नहीं कर सकता, इंसान कितना भी करोड़पति क्यों ना हो, कितना ही बड़ा अरबपति क्यों ना हो, कितना भी बड़ा वक्त का बादशाह और सुल्तान क्यों ना हो, अपनी खुद की जरूरतें नहीं कर सकता, पूरी नहीं कर सकता, वो हरगिज नहीं कर सकता। इसलिए इंसान को अल्लाह ताला ने एक दूसरे का मोहताज बनाया है। बगैर दूसरे इंसानों की मदद के, बगैर दूसरे इंसानों की हेल्प के जो इंसान कुछ भी नहीं कर सकता, अपनी जरूरतें पूरी नहीं कर सकता। दूसरे इंसान की जिंदगी में जरूरत है, मालदार को भी जरूरत है, अकलमंद को भी जरूरत है, ओहदे वाले को भी जरूरत है। कोई इंसान दुनिया में ऐसा नहीं जो कहे कि मुझे दूसरे इंसान की जरूरत नहीं है, मैं अकेला ही अपनी सारी जरूरतें पूरी कर लेता हूं जिंदगी की, कोई इंसान ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला ने ये सब बनाया है। तो अगर अल्लाह तबारक ताला की ये जो मखलूक है, अल्लाह ने मखलूक को हिकमत के साथ जो है पैदा किया और हिकमत से उनकी जिंदगी चला रहा है। और एक बात यह है कि इंसान की ताकत में, इंसान की ताकत में बात नहीं है कि वो अल्लाह की रहमत को रोक सके। अल्लाह ताला अपने बंदों पर रहमत नाजिल करना चाहता है, बारिश ही समझिए, बारिश भी रहमत है, बहुत सारी रहमत है, बारिश भी एक रहमत है। अल्लाह अगर अपने रहमत बंदों पर भेजना चाहता है, नाजिल करना चाहता है, कोई रोक नहीं सकता, कोई ताकत ऐसी नहीं इंसानों के अंदर जो अल्लाह की रहमत को रोक सके, नहीं रोक सकता, क्योंकि सब अल्लाह ताला की ताकत में। जैसे कि अल्लाह ताला सूरह फातिर में फरमाते हैं, मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नास मिन रहमतिन, अल्लाह ताला लोगों के लिए जो रहमत खोल देते हैं, फला मुमसी कलहा, उसको कोई बंद नहीं कर सकता। रहमत अल्लाह खोल दे किसके लिए? रहमत के दरवाजे, कोई उन दरवाजों के रहमत के बंद नहीं कर सकता। वमा युमसिकु फला मुरसिला लहू, और अल्लाह तबारक ताला जिसके लिए रहमत बंद कर दे उसके लिए कोई रहमत भेज नहीं सकता, रहमत उसके लिए कोई भेज नहीं सकता जिसके लिए अल्लाह रहमत को बंद कर देते हैं। अल्लाह के बाद कोई ऐसा नहीं कर सकता। वह अजीजुल हकीम, अल्लाह ताला जो है अजीज है, गालिब है, हिकमत वाला है, पर हर चीज का देने वाला भी वही है, हर चीज का लेने वाला भी वही है, देता भी वही है, वापस भी वही लेता है। हम फर्ज नमाज के बाद दुआ पढ़ते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैत, अल्लाह जो तू देना चाहता है उसे कोई रोक नहीं सकता, वला मुतिअ लिमा मनात, और जिसको तू रोक ले दुनिया में कोई उसे दे नहीं सकता, कोई दे नहीं सकता। तो ये अल्लाह की ताकत, अल्लाह की कुदरत। तो ये बरसात का मामला भी ऐसे ही है, अल्लाह रोक ले पूरी दुनिया, दुनिया की ताकतें, दुनिया की दौलत, दुनिया का साइंस इल्म नहीं दे सकता बारिश हमको। अगर अल्लाह देना चाहे तो कोई रोक नहीं सकता,
अल्लाह सैलाब लाना चाहे तो कोई सही सैलाब को रोक नहीं सकती। नबी हमको सैलाब की जरूरत नहीं, इतनी बारिश की जरूरत है, आसमान पर रोक नहीं सकता कोई भी। तो अल्लाह देना चाहे तो कोई रोक नहीं सकता और रोके तो कोई ला नहीं सकता। तो ये सब अल्लाह ताला की रहमतें हैं, नेमतें हैं। और अल्लाह की रहमत की निशानी ये भी है कि अपनी रहमत के नाजिल होने के लिए, अपनी रहमत को नाजिल करने के लिए जो आसमान से नाम बारिश नाजिल करता है, जो रहमत है उसके लिए कुछ असबाब बनाए अल्लाह ताला ने, कुछ कुंजियां बनाई हैं। उस रहमत को खोलने के लिए कुंजियां चाहिए, उस रहमत को उतरने के लिए, बारिश को उतरने के लिए कुछ असबाब चाहिए, तब अल्लाह ताला जो है ये रहमत बंदों पर नाजिल फरमाता है। जैसा कि कुछ मैं आपके सामने बयान करूंगा, तकरीबन मैं 4 या 5 असबाब बयान करूंगा जो अल्लाह ताला की रहमत बारिश नाजिल होने के असबाब हैं। अगर हमारे अंदर वो खूबियां हैं, वो सिफात हैं, ये नेक आमाल हैं बंदों के अंदर, तो अल्लाह ताला जो वक्त पर बारिश बरसाते हैं, मुफीद बारिश बरसाते हैं, फायदामंद बारिश बरसाते हैं, दुनिया के सारे इंसानों के लिए, हैवानात के लिए वो बारिश मुफीद होती है। पहला सबब बारिश के नाजिल होने का, इंसान जब ये असबाब इख्तियार करता है और अल्लाह से दुआ करता है, वो जहां भी रहे बारिश बरसेगी, वो जिस वक्त भी अल्लाह से दुआ करे बारिश बरसेगी, क्योंकि उसके अंदर ये असबाब हैं, ये कुंजियां उसकी जिंदगी में उसके अंदर पाई जाती हैं। पहली चीज है तौबा और इस्तिग़फ़ार। इंसान को तौबा और इस्तिग़फ़ार करना चाहिए क्योंकि इंसान गुनहगार है। ये तो आम जुमला है, इंसान गुनाहों का पुतला है, आम बात है, सबको मालूम है इंसान गुनाह करता है। बगैर गुनाह के इंसान कैसे? इंसान की तबीयत ही में अल्लाह ने दोनों चीजें रखी है, खैर भी रखा है, शर भी रखा है, नेकी भी रखा है, बदी भी रखा है, दोनों काम इंसान करता है, नेक काम भी करता है, बुराइयां भी करता है। तो गुनाह हो जाते हैं, उसके लिए अल्लाह ने रास्ता भी रखा है, तौबा इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। अल्लाह के नबी नूह अलैहिस्सलाम, सूरह नूह के अंदर हम देखते हैं उन्होंने हमारे लिए और अपनी कौम के लिए इस्तिग़फ़ार के फायदे बयान किए, इस्तिग़फ़ार के फायदे बयान किए। सूरह नूह के अंदर फरमाया फ़कुलतुस्तग़फ़िरू रब्बकुम, नूह अलैहिस्सलाम ने कहा अपनी कौम से, अपने रब से अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करो, इस्तग़फ़िरू रब्बकुम, अपने रब से अपने गुनाहों की माफी मांगो, इन्नहु काना गफ्फारा, वो बहुत बख्शने वाला है, अल्लाह ताला जो है बहुत ही माफ करने वाला है। तो अल्लाह की सिफत गफूर है, गफ्फार है, वो माफ करने वाला है, बंदे माफी मांगे जरूर माफ करेगा। उसके बाद की बात क्या है? जब हमने माफी मांगी अल्लाह ताला से, माफ कर दिया अल्लाह ताला, माफ करने के बाद अल्लाह क्या करेगा? अपनी रहमत नाजिल करेगा, अपनी नेमतें अता फरमाएगा, गुनहगारों को महरूम कर देता है। जब हमने माफी मांग के अपने गुनाहों से तौबा कर ली अल्लाह ताला से और अल्लाह को राजी कर लिया हमने तौबा इस्तिग़फ़ार करके, अल्लाह राजी होकर खुश होकर अपनी रहमतें बरसाता है। युरसिलिस समा अलैकुम मिद्रारा, वो तुम पर बरसता हुआ आसमान जो है छोड़ेगा, बरसता हुआ जो है बादल तुम पर छोड़ेगा, मौसलाधार बरसती बारिशें तुमको भेजेगा वो। तो ये अल्लाह ताला की नेमत है, तौबा इस्तिग़फ़ार करने से बरसात नाजिल होती है, अल्लाह ताला जो है बरसता हुआ बादल और मौसलाधार बारिशें बंदों के लिए रहमत के तौर पर नाजिल फरमाता है। जब बारिश, सिर्फ बारिश ही नहीं आयत के अंदर, एक तो बारिश नाजिल करेगा इस्तिग़फ़ार करने से, दूसरा वो युम्दिदकुम बि अमवालिन व बनीन, माल और दौलत के जरिए तुम्हारी मदद करेगा, बेटों से तुमको नवाजेगा। बेटे बहुत बड़ी नेमत है हर जमाने में, यह अलग बात है कि बेटा बेटे में फर्क नहीं करना सब अल्लाह की नेमत है, लेकिन खास कर अल्लाह ने जिक्र फरमाया कि बेटों से मदद करेगा, इसकी अहमियत है बहरहाल दुनिया में। इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि माल और दौलत से जो है तुम्हारी मदद फरमाएगा, बेटों से जो है तुम्हें नवाजेगा, यजअल लकुम जन्नात, तुम्हारे लिए बागात पैदा करेगा। बागात, इंसान थकता है तो कहां जाता है? आज भी बागात को ढूंढता है, कौन से स्टेट में कौन सा बाग है जो मैं देख सकता हूं। हफ्ते के लिए, 3 दिन के लिए जाता है इंसान, चाहे ईद के मौके पर हो, चाहे थकान के मौके पर हो, फलां फलां स्टेट में फलां शहर है वहां बागात अच्छे हैं, जाता है बागात देखने के लिए, नदी नाले बागात समुंदर, ये सब अच्छी सीनरी अच्छे मनाजिर देखने जाता है। ये सब कौन पैदा करता है? अल्लाह ताला पैदा करते हैं। यजअलकुम जन्नात, ये सारी चीजें खत्म कर सकता है अल्लाह ताला अगर गुनाह बढ़ जाते हैं। इंसान तौबा इस्तिग़फ़ार करके अल्लाह ताला से जमीन के अंदर बागात मांग सकता है, अल्लाह ताला बागात पैदा करते हैं जमीन के अंदर। वयजअलकुम अनहारा, अल्लाह तौबा इस्तिग़फ़ार से तुम्हारे लिए नहरें जारी करेंगे, नहरों में पानी होगा, वरना नहरें सूख जाएंगी। नहर तो होगी लेकिन सूखी होगी, क्या फायदा है? तौबा इस्तिग़फ़ार करोगे तो नहरों में पानी रहेगा, नदियों में पानी बहेगा। ये अल्लाह तबारक व तआला की नेमतें हैं जो है नूह अलैहि सलाम ने या नसीहत की। तो इन आयात में ये बात बताई गई है कि ईमान का रास्ता इख्तियार करना चाहिए, अल्लाह ताला की फरमाबरदारी का रास्ता इख्तियार करना चाहिए इंसान को। तौबा करने का मतलब यही है, गुनाह से तौबा करने का क्या माना है? वो अल्लाह का फरमाबरदार नहीं था, ना फरमान था, अब वो अल्लाह का फरमाबरदार बनना चाहिए।
अल्लाह का मुती उसको बनना चाहिए और गुज़िश्ता गुनाहों से अल्लाह से माफी मांगना चाहिए। यह बात जो है इस इन आयतों में बताई गई है। फिर अल्लाह तबारक तआला के नबी नूह अलैहिस्सलाम ने जो यहाँ कहा, युरसिलिस समा अलैकुम मिद्रारा, अल्लाह ताला मूसलाधार बारिश तुम पर बरसाएगा, बरसता हुआ बादल अल्लाह ताला तुम पर छोड़ेगा। इस आयत के बारे में बाज उलमा ने यह बयान किया है कि इस आयत की वजह से बाज उलमा ने नमाज इस्तिस्का, जो बारिश मांगने के लिए नमाज पढ़ी जाती है, उसमें सूरे नूह को पढ़ना मुस्तहब समझा है कि बारिश की जो नमाज पढ़ी जाती है उसमें सूरे नूह पढ़ी जाए, क्योंकि सूरे नूह के अंदर ये चीजें ही तौबा इस्तिगफार का जिक्र है, बारिश का जिक्र, बारिश के नुजूल का जिक्र है। इसीलिए हजरत उमर रजी अल्लाह के बारे में आता है, इब्ने कसीर रहमतुल्लाह ने बयान किया है कि उमर रजी अल्लाह ने एक मरतबा नमाज इस्तिस्का के लिए मिंबर पर चढ़े तो सिर्फ इस्तिगफार की आयतें पढ़ी, यानी कुरान मजीद में वो आयतें पढ़ी जहां बंदों को कहा गया कि तौबा करो, इस्तिगफार करो, इस्तगफिरू, तूबू, अल्लाह से तोबा करो, इस्तिगफार करो गुनाहों से। ये आयतें हैं तो मरद ने मिंबर पर पढ़ी, और उन आयतों में जो है यहाँ जो आयत है ये आयत भी पढ़ी, इस्तगफिरू रब्बकुम युरसिलिस्समा अलैकुम मिद्रारा, यहाँ सूरह नूह की आयतें भी हैत नूह अलैहिस्सलाम ने उन इस्तिगफार की आयतों में पढ़ी, उसके बाद मिंबर से उतर गए। उसके अलावा कोई आयत नहीं पढ़े आप, सिर्फ इस्तिगफार की, तोबा की, इस्तिगफार की आयतें मिंबर पर पढ़े, उसके अलावा दूसरे मौजू की कोई आयत आपने नहीं पढ़ी। उसके बाद आपने फरमाया उमर रजी अल्लाह अन्हु मिंबर से उतर कर, मैंने बारिश को बारिश के उन रास्तों से मांगा है, उन रास्तों से तलब किया है जिसकी वजह से आसमानों से जमीन पर बारिश उतरती है, जिस रास्ते से आसमान से बारिश जमीन पर उतरती है उन रास्तों से मैंने अल्लाह ताला से बारिश मांगी है। उनमें रास्ता क्या है? तौबा इस्तिगफार। तौबा इस्तिगफार करने से आसमान से बारिश जमीन पर उतरती है। मैंने तौबा इस्तिगफार ही की आयतें पढ़ी हैं, तो यह बात मालूम हुई कि तौबा इस्तिगफार कितनी बहुत जरूरी है इंसानों के लिए। हम गुनहगार हैं, गुनाह से माफी मांगना चाहिए, बारिश बरसाएगा अल्लाह ताला, सारी नेमतें देगा जिनका जिक्र मैंने अभी किया है आपके सामने। तौबा इस्तिगफार करें, मैं और आप इसको अपनी जिंदगी का एक लाजमी हिस्सा समझें। हसन बसरी रहमतुल्लाह के बारे में बाता है, ऐसर तफासिर में इसका जिक्र है कि उनसे किसी ने कहत साली की शिकायत की। हसन बसरी रहमतुल्लाह ने कहा इस्तिगफार करो, अल्लाह से अपने गुनाहों की बख्शिश मांगो, ये कहत साली जो है दूर हो जाएगी। कहत साली क्या है? खेत सूख जाते हैं, पानी सूख जाता है, कहत साली, पीने के लिए पानी नहीं है, नहाने के लिए पानी नहीं है, खाने अनाज नहीं है, ये सब कहत साली में सब होता है। शिकायत की तो कहा इस्तिगफार करो, ये गुनाहों की वजह से है। इस्तिगफार करने की तलखीन के हसन बसरी रहमतुल्लाह ने, एक आदमी ने आकर कहा अपने फख्र व फाके की शिकायत की, मेरे घर में खाना पीना नहीं है, फख्र व फाका है, पैसा नहीं है, जरूरत पूरी नहीं होती मेरी, मेरी जरूरतें पूरी नहीं हो रही है, फख्र व फाका है घर के अंदर, वक्त पर खाना नहीं पकता है, बच्चों की जरूरतें पूरी नहीं होती हैं, कपड़ा लत्ते के लिए पैसा नहीं है, फख्र व फाका में घर की सारी मजबूरियां आ जाती है इंसान की। तो हसन बसरी रहमतुल्लाह ने उसको भी यही कहा कि तुम तौबा इस्तिगफार करो, अल्लाह से अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करो। गुनाह ज्यादा हो जाते हैं इंसान को अल्लाह रोजी तंग कर देता है, उसकी जरूरतें रोक लेता है, पूरी नहीं करता अल्लाह ताला, उसकी जरूरतें अल्लाह रोक लेता है। हम दुनिया के रीजंस नहीं बयान करना, ये सब अल्लाह के हाथ में है। दुनिया में मुख्तलिफ असबाब हो सकते हैं, कमाई नहीं, वो नहीं, फुला नहीं, काम नहीं मिल रहा, वो अलग बात है। ये सारे असबाब पैदा कौन करता है? अल्लाह करता है, सब अल्लाह के हाथ में है, ये सब अल्लाह के हाथ में है। हमारा ईमान इतना मजबूत होना चाहिए कि दुनियावी रीजन तलाश नहीं करना चाहिए। हम गरीब क्यों हैं? दुनिया का रीजन नहीं ढूंढना। हम अमीर क्यों हैं? दुनिया का सबब नहीं तलाश करना। सबब ये कि अल्लाह या तो खुश है या तो नाराज है, उसके अलावा कुछ नहीं है। अल्लाह तो देना चाहता है तो नहीं देना चाहता है, बस सब अल्लाह के हाथ में है। हम अल्लाह को राजी करें, अगर हम महरूम हैं अल्लाह को राजी करें, अल्लाह से मांगने की कोशिश करें। एक आदमी ने आकर अपने बाग के खुश होने की शिकायत की, मेरा बाग खुश हो चुका है, फल नहीं है, दरख्त नहीं है। हसन बसरी ने कहा तुम भी तौबा इस्तिगफार करो। बहरहाल बहुत सारे लोगों ने, एक आदमी ने कहा मुझे औलाद नहीं है, मेरे घर में औलाद नहीं है, कहा तुम भी तौबा इस्तिगफार करो, बेहतरीन नुस्खा है। एक आदमी ने कहा जो ये सब जवाब सुन रहा था, उसने देखा कि हरेक को यही इलाज है, हरेक का इलाज तौबा इस्तिगफार है, तौबा इस्तिगफार का है। हसन बसरी रहमतुल्लाह आप हरेक को तौबा इस्तिगफार करो कह रहे हैं, क्या मतलब है इसका? तो हसन बसरी रहमतुल्लाह ने फरमाया ये मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ, ये खुद मैं ये बात नहीं बता रहा हूं, अल्लाह तबारक तआला ने ये नुस्खा बताया, बात बताया है, इन सब का इलाज तौबा इस्तिगफार में ये अल्लाह ने बताया है। सूरह नूह पढ़ो, फकुल तस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा, इसमें क्या है? वही है, बारिश वही बरसाता है, बाग का मसला भी उसी से हल होता है, कहत साली भी बारिश से हल होती है, युमदीदकुम बिअमवाल माल दौलत, फकर व फाके का मसला भी आया यहां पर, माल दौलत से मदद करेगा, औलाद ने औलाद का भी जिक्र आया कि तुम्हें बेटे देगा, ये सब आया आयत के अंदर, सब सूरह तौबा इस्तिगफार की आयतों में बात बताई गई है। और हजरत हूद अलैहिस्सलाम
के बारे में भी आता है। ईमान ईमान और इताअत करने वालों को दुनिया की नेमतों के साथ जन्नत की नेमतें भी मिलेगी। फिर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की दावत तबलीग में आते हैं तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम भी अपनी कौम को नसीहत करते हैं, उसमें बात वादे करते हैं। हूद अलैहिस्सलाम भी तौबा इस्तिग़फ़ार करने से एक तो बारिश नाजिल होती है, दूसरे एक मजीद अल्लाह ताला ताकत, तुम्हारे पास जो ताकत है उससे एक्स्ट्रा ताकत अल्लाह तुमको देते हैं और मजीद तुमको स्ट्रांग बनाते हैं। अल्लाह तबारक ताला फर्द हो कौम हो एक आदमी हो तो उसकी ताकत में बढ़ाते हैं, खानदान हो तो खानदान की ताकत को बढ़ाते हैं, मुल्क कौम है तो कौम की ताकत को बढ़ाते हैं। तो अल्लाह तबारक ताला ताकत में इजाफा फरमाते हैं, जैसा कि हज़रत हूद अलैहि सलाम ने कहा या कौम ऐ मेरी कौम इस्तग़फिरु रब्बकुम व सुम्म तूबु इलैही, अपने रब से अपने गुनाहों की बख्शिश मांगो और तौबा करते रहो। युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, तुम पर जो है वो मूसलाधार बारिश बरसाएगा। युज़िदकुम कुव्वतन इला कुव्वतिकुम, तुम्हारी कुव्वत के साथ मजीद कुव्वत अता करेगा, मजीद ताकत अता करेगा तुमको। तो इंसान ताकतवर बनता है, खानदान ताकतवर बनता है, कौम और मिल्लत ताकतवर बनती है तौबा इस्तिग़फ़ार से। गुनहगार लोग ताकतवर नहीं बनते, बुज़दिल होते हैं, उसे अपने गुनाह का डर होता है, कब कौन थूकेगा, कब कौन पकड़ेगा, मेरी गलती को कौन जानेगा, उसे अपने गुनाहों की फिक्र होती है। ताकत कहां से पैदा होगी, वो तो रोज डरता है मेरी गलतियों पर किसकी निगाह पड़ेगी। नेक इंसान जो गुनाहों से तौबा इस्तिग़फ़ार करता है वही बहादुर होता है, वही ताकतवर होता है, उसे किसी का डर और खौफ नहीं होता, क्योंकि वो कहता है मैं क्यों डरूं, मेरे अंदर कोई बुराई नहीं है, कोई गुनाह नहीं है, तो मैं क्यों डरूं, हिम्मत आती है उसके अंदर। समझ मेरी बात। तो तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हदीस में फरमाया मन लज़िम इस्तिग़फ़ार, जो इंसान तौबा इस्तिग़फ़ार की पाबंदी करता है जअलल्लाहु लहु मिन कुल्लि हम्मिन फरजन, हर गम से अल्लाह ताला बचने का रास्ता बनाते हैं, फरज कुशादगी मतलब रास्ता पैदा करते हैं अल्लाह ताला, गम से निकलने का रास्ता अल्लाह ताला पैदा करते हैं। तौबा इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, गम है हमारे अंदर, लोग शिकायत करते हैं कि मैं गम में हूं परेशानी में हूं, तौबा इस्तिग़फ़ार करें, अल्लाह जरूर जो है आसानी पैदा करेगा। मिन कुल्लि ज़ीक़िन मखरजन, हर तंगी से निकलने का रास्ता अल्लाह पैदा करते हैं। वह रज़क़ मिन हैसु ला यहतसिब, उसको ऐसी जगहों से रोजी अता फरमाते हैं वो सोच भी नहीं सकता, गुमान भी नहीं कर सकता कि मुझे फुला रोजी देगा, यहां से रोजी आएगी, यहां काम मिलेगा, वहां काम मिलेगा, वो सोच भी नहीं सकता, इस जगह से अल्लाह उसे काम दिलाते हैं, रोजी मिलती है। तो ये सब तौबा इस्तिग़फ़ार की बरकतें, जो अबू दाऊद की हदीस थी मैंने पढ़ी, ये तौबा इस्तिग़फ़ार बारिश के नाजिल होने का एक पहला सबब। दूसरा सबब है अल्लाह का तकवा, परहेजगार की जिंदगी, जायज ना जायज, मैं जो खा रहा हूं लुकमा जायज है या ना जायज है, मैं जो कपड़ा पहनता हूं ये कपड़ा जायज है या ना जायज है, मैं कोई अमल कर रहा हूं ये अमल जायज है या ना जायज है, मुत्तकी उसी को कहते हैं और क्या है, जायज ना जायज को देखकर ही अमल करने वाले को मुत्तकी परहेजगार कहते हैं। ऐसे इंसान के लिए भी, ऐसे इंसानों के लिए बरसातें नाजिल होती हैं। अल्लाह ताला का फरमान है सूरह आराफ के अंदर वलौ अन्न अहलल कुरा आमनु, बस्ती वाले अगर ईमान लाते वत्तकौ परहेजगारी की जिंदगी बसर करते लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वलर्द, जमीन और आसमान की बरकतें हम खोल देते इनके लिए, जमीन आसमान से, जमीन से भी आसमान से बरकतें खोल देते। वलाकिन कज़्ज़बू फ़क़ज़्ज़नहु बिमा कानू यक्सिबून, लेकिन इन्होंने झुटलाया, हमने इनको बस इनके आमाल की वजह से पकड़ लिया। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो है इंसानों के लिए वईद है। फिर तीसरा सबब बारिश नाजिल होने के लिए दुआ, लोग दुआएं भी करना, कहां फुर्सत है दुआएं करने लोगों को, यहां सलाम फेरता नहीं इमाम भाग जाती, टिकता ही नहीं भाई, इंसान का जिसम यहां जमीन पर टिकता, हम मैं खुद आजमाता हूं, यहां नमाज पढ़ाता हूं सलाम फेरते उठ के चले जाती पीछे, दुआ क्या करें, कब करेंगे दुआ, अबे हम हमारा अकीदा कितना, हम कितने भी किताब और सुन्नत पर अमल करने वाले हों, अपने आप को कितना भी दावा करेंगे हम अहले हदीस हैं, क्या सलाम फेरते उठना यह है, सलाम फेरते उठकर भाग जाते हैं, एक दिन दो दिन यानी जरूरत मन जाता अलग बात, जरूरत नहीं रहती चुपके उठ के भेज रहते, शरीयत के खिलाफ है बैठना, ये जो बोर्ड लगा हुआ है ना यहाँ है वहां है चार्ट, इतनी दुआएं पढ़ना है सलाम फेरने के बाद, वो देखिए बोर्ड को आप, सलाम फेरने के बाद इतनी दुआएं पढ़ना है, उसके बाद फिर खुद दुआ करना, ये जिक्र अस्कार है उतना पढ़कर फिर अलग से हाथ उठाकर दुआ करना है फिर उठना है, जरूरी है तो नहीं लेकिन अक्सर करना है, मोमिन को फर्ज नमाज में दुआ कबूल होती है तो दुआ कबूल दुआ करना है ना, और हदीसों में भी इसका मसला है, मैं इस पर जाना नहीं चाह रहा, इशारा कर रहा हूं, सलाम फेरने के बाद आदमी अपनी जगह पर जितनी देर तक बैठता है, वजू टूटने तक बैठने का जिक्र है, वजू टूटने तक बैठना अपनी जगह पर, सलाम फिरने के बाद अपनी जगह पर वजू टूटने तक अगर बैठता है तो फरिश्ते उसके हक में रहमत की मगफरत की दुआएं करते हैं। फिर जब हदीस पर अमल नहीं करते तो क्या हाल हदीस, हम किसके लिए हदीस है ये सब, किसके लिए हदीस है ये सब, बात समझ में आ रही,
सबर नहीं हमारे अंदर, साबित कदमी नहीं है, अमल का जज्बा नहीं है, ये सब अमल करना ना, ये सब हदीस है ना ही, हदीस पर हमें इतना अमल करना, हम अमल करेंगे तो हमको देखकर दूसरे अमल करेंगे। तो ये मसला दुआ का भी है, दुआ नहीं करते हम लोग, दुआ नहीं करते, इज्तमाई दुआ की मुखालफत में हम इतने आगे बढ़ गए कि इंफरादी दुआ भी नहीं करते। इज्तमाई दुआ नहीं करना अलग बात है, इंफरादी दुआ तो कर सकते हैं, दुआएं करना चाहिए, दुआएं करना चाहिए। जो बंदा दुआ नहीं करता अल्लाह उसे नाराज होता है, अल्लाह उसे मुतकब्बिर समझता है, जिसके हाथ अल्लाह के दरबार में नहीं उड़ते अल्लाह उसे मुतकब्बिर समझता है, मगरूर समझता है, समझ मेरी बात, मगरूर समझता है। सूरह मोमिन की आयत है, وقال ربكم ادعوني استجب لكم, अल्लाह फरमाता है कि दुआ करो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। तो ये चीजें हैं, दुआ करना चाहिए। ये बारिश सिर्फ अल्लाह के हाथ में है भाई, किसी इंसान के बस में नहीं है। कोई भी नेमत, कोई भी रहमत, मैं सिर्फ बारिश पर कर रहा हूं, नेमतें बहुत कुछ हैं। कोई भी नेमत मांगना हो तो अल्लाह से दुआएं करो। नमाज इस्तिस्का के लिए चौथी चीज, चौथा सबब, बारिश ना हो तो नमाज इस्तिस्का के लिए मैदान में निकलना चाहिए। सही है, इनकी हदीस है, अब्दुल्ला बिन जैद मादिनी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन जो है मैदान में निकले बारिश मांगने के लिए, आपने जो है अपनी पीठ को लोगों की तरफ किया, अल्लाह से दुआ करते रहे, खिबला रुख होकर बैठ गए, अपनी चादर को आपने उल्टा पलटा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो रकात नमाज पढ़ी। तो यह हदीस में बताना मकसद है कि नमाज इस्तिस्का भी जरूरत पड़े तो पढ़ना चाहिए, यह भी एक जरिया है बारिश को मांगने का। पांचवां सबब जो आखिरी सबब मैं बयान कर रहा हूं, अल्लाह के बंदों पर रहमत और शफकत का मामला करना चाहिए। अल्लाह की जो मखलूक है, बहुत सारी मखलूक है दुनिया में, बेशुमार मखलूकात है, हर मखलूक पर रहम करना, हर मखलूक के साथ नरमी का सलूक करना, हर मखलूक के साथ प्यार मोहब्बत से पेश आना, यह भी एक सबब है अल्लाह की रहमत के, नेमतों के नाजिल होने का। क्योंकि हदीस में है, अर्रहीमुन यरहमुहुम रहमान, जो लोग रहम करते हैं दूसरों पर अल्लाह उन पर रहम करता है, रहमान उन पर रहम करता है। इरहमू मन फिल अर्ज, लोगों जमीन पर रहने वाली मखलूकात पर रहम करो, शफकत का मामला करो। यरहमुकुम मन फिस समा, आसमान में जो फरिश्ते रहते हैं वो तुम्हारे रहमत की दुआएं करते हैं, इस्तिग़फार की दुआएं करते हैं। कुरान मजीद में भी मलाइका के बारे में, यस्तग़फिरूना लिमन फिल अर्ज, फरिश्तों की एक ड्यूटी यह है, फरिश्तों का एक काम यह है कि वो जमीन में रहने वालों के लिए दुआएं करते हैं, इस्तिग़फार करते हैं। तो आसमान में रहने वाले फरिश्ते भी, अल्लाह ताला भी अर्श पर है, तो ये सब फरिश्ते अल्लाह ताला के, अल्लाह की रहमत हम पर नाजिल होती है जमीन वालों पर रहम करने से। फरिश्ते भी जो है रहमत की मगफिरत की दुआएं करते हैं। इमाम तैयब रहिमल्लाह हदीस की शरह में फरमाते हैं कि ये जो सेगा है आम है, मन फिल अर्ज, जमीन वालों पर रहम करो, ये सेगा आम है। इसलिए हर मखलूक, चाहे वो काफिर हो, मुसलमान हो, मोमिन हो, मुनाफिक हो, चाहे वो दरिंदे हो, परिंदे हो, चौपाए हो, बोलने वाला हो, गूंगा हो, हर एक पर रहम करना चाहिए, हर मखलूक पर रहम करना चाहिए, हर मखलूक पर रहम करना सीखना चाहिए। हमारी शरीयत ने तो रहम का यहां तक मादा पैदा किया, हम अपने अपने पेट को भरने के लिए जानवर दबा करते हैं, चाहे ऊंट बकरी दबा करें या मुर्गी दबा करें, तो भी हम उसके साथ शफकत का मामला करते हैं, नरमी के साथ दबा करते हैं, उसके आदाब सिखाए, उसे ऐसा जबा ना करो कि जबा करते वक्त तकलीफ हो, जबा करते वक्त आसानी हो। जिसको हम मार रहे हैं जान से, उसके साथ भी शरीयत ने कहा कि नरमी का मामला करो, उसे जबा करते वक्त तकलीफ नहीं होना चाहिए। यह मामला है, हर मखलूक के साथ जो है शफकत का मामला करना चाहिए, इससे बारिश नाजिल होती है, अल्लाह की रहमत के हम मुस्तहिक बनते हैं। इसीलिए देखो आप, एक जानी औरत जिसने कभी नेक अमल नहीं किया, कुत्ते को पानी पिलाया, अल्लाह की रहमत की मुस्तहिक बन गई। ये सब क्या चीजें हैं, रहमत। एक आदमी वो भी था, जंगल में चल रहा था, उसने देखा कि कुत्ता प्यासा है, उसको जो है प्यासे कुत्ते को पानी पिलाया, अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक बन गया, अल्लाह की रहमत उस पर नाजिल हुई, अल्लाह ने माफ कर दिया उसके गुनाहों को। तो इसलिए बंदों पर सख्ती नहीं करना चाहिए, बंदों पर नरमी करना चाहिए। हर बंदे पर मुसीबत का सबब है, सख्ती अगर हम करते हैं किसी पर, जुल्म किसी पर करते हैं, हद से ज्यादा मारपीट करते हैं या कोई भी सख्त मामला करते हैं, ये मुसीबत का जरिया है, आसमान से रहमत आना बंद हो जाती है। ऐसे लोगों पर, सख्त मिजाज लोगों पर आसमान से रहमतें बंद हो जाती हैं। हम देख रहे हैं, हमारी जिंदगी के तजुर्बात हैं, हम भी दुनिया तजुर्बात की रोशनी में देख रहे हैं। जो लोग रहम करम करते थे उनकी जिंदगी में बरकतें थी, खैर थी, अल्लाह की रहमतें नाजिल होती थी। जो लोग सख्तियां करते हैं वहां अल्लाह की रहमतें नहीं है, महरूम है वो हिस्सा, वो इलाका, वो अफराद महरूम है अल्लाह की रहमतों से, जो सख्त मिजाज है और सख्तियां करते हैं। समझ में आ रही बात।
तो ये सारी चीजें, ये हदीस पर भी सारे बुखारी की हदीस में फरमाया, मन ला यरहम ला युरहम, जो रहम नहीं करता वो भी रहम के काबिल नहीं है, अल्लाह रहम नहीं करेगा उस पर। ऐसी इस उनवान की बहुत सारी हदीसें। इब्ने बत्ताल रहिमुल्लाह फरमाते रहम का क्या माना है, इब्ने बत्ताल रहिमुल्लाह फरमाते रहम का ये माना है, अभी उन्होंने बताया ना, हर एक पर रहम करना, चाहे जानवर हो, इंसान हो, काफिर हो, मुसलमान हो। जैसे अभी आया कुत्ते का बिल्ली का मसला आया, उनको भी पानी पिलाकर जन्नत में गए लोग। खाना खिलाना, रहम का माना है खाना खिलाना, पानी पिलाना, उन पर बोझ कम डालना। इंसान हो, जानवर हो, काम ले रहे हैं, बोझ कम डालना। मारने की जरूरत पड़े हद से नहीं गुजरना, जुल्म करना नहीं, हद से ज्यादा मारना पीटना ये सब जायज नहीं है। तो बहरहाल ये कुछ बातें मैंने आपके सामने रखी हैं, अल्लाह की रहमत के हम कैसे मुस्तहिक बनते हैं, क्या असबाब है जिनकी वजह से हम बारिश के या अल्लाह की नेमतों के मुस्तहिक बन सकते हैं, ये बातें मैंने आपके सामने कुरान की रोशनी में मुख्तसर रखी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इन तमाम बातों में से बाज़ बातें अपने अंदर कम से कम पैदा करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें तौबा इस्तिग़फ़ार की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें अपने नेक और साले बंदों में शामिल फरमाए। हमें जो बेरोज़गार हैं अल्लाह उन्हें रोज़गार अता फरमाए। हमें जो लोग परेशान हाल हैं अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमाए। जो बीमार हैं अल्लाह उन्हें सेहत आजिला कामिला अता फरमाए। हमें जो जिंदा हैं, जो मर चुके हैं, जो जवान हैं, जो बूढ़े हैं, मर्द हैं, औरतें हैं, सबके अल्लाह ताला मगफिरत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें जो कर्जदार हैं उनके कर्ज को अदा करने के रास्ते फराहम फरमाए। आमीन। नफ़ानी अल्लाह इयाकुम बिल कुरानिल करीम वबी हदी सैयद मुसलम कुल कौली हादा अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम सैयद मुस्लिमीन मिन कुल दम फस्तगफिरू इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।